खामोश इजहार। आज प्रियाजू को सखियों ने गहरे लाल रंग के परिधान धारण कराए हैं। उनकी शोभा ऐसी हो रही है मानो उनका अंतर्हित ही अतिशय अनुराग उफन कर बाहर उछलित हो रहा हो। पुष्प गुम्फित सुडार वेणी की ललित लटक ऐसी लग रही है जैसे यमुना की नील धारा मुस्कुराती हुई पर्वत शिखर से नीचे उतर रही हो। सुंदर उदर पर शोभित त्रिवल्ली रेखा अद्भुत अद्भुत सौंदर्य की सीमा है, जिसका अवलोकन करके श्री लाल जी प्रेम अधीन हो गए हैं। आज तो प्रियतम की ऐसी दशा हो गई है मानो किसी ने उनका सर्वस्व अपहरण कर लिया हो। उनके हृदय में एक साथ इतने भाव, इतने मनोरथ हिंडोरे ले रहे हैं कि उनका मन मयूर बन नाचने को कर रहा है। प्राण प्यारे की ऐसी दशा देख सखियों ने उनके मन की बात भांप झट से मयूर कुंज निर्मित कर दिया। विलक्षण, अति विलक्षण कुंज है। द्वार भी मयूर से सजा है, मानो मयूर ही कुंज में स्वागत कर रहा हो। भीतर एक एक डाल पर मयूर उड़ उड़ कर कुंज की शोभा बढ़ा रहे हैं। आज तो लालजू के अगणित भावों ने ही मोरों का स्वरूप ले लिया और सब चल दिए प्रियाजू को रिझाने को। नव नव क्रीड़ा कर निकुंज में उनकी वाणी गुंजायमान हो रही है, मानो पुकार पुकार कर कह रहे हो कि हे कृपालु स्वामिनी, इस कामदाह प्रियतम को अपना स्वच्छंद प्रेम प्रदान करो। आतुर रसिकवर अपनी नवल किशोरी के बिना एक पल भी नहीं रह पा रहे। अब तो वो बाल मयूर बन रूप लावण्यमयी प्रियाजू के कोमल कर कमलों पर विराजमान हो गए। प्रियाजू का कोमल स्पर्श पाते ही मयूर रूपी लालजू के श्रीअंग में अद्भुत चमक आ गई। उनके श्रीअंग जगमगाने लगे। अब तो एक एक पांव उठाकर करा उंगली पर अपने हृदय के भाव व्यक्त कर रहे हैं। प्रियाजू भी इस नन्हे मोर को देखकर उनका हृदय प्रेम से विभोर हो गया। सब मोर विभिन्न विभिन्न क्रियाएं करके प्रियाजू को रिझाने का प्रयास कर रहे हैं। अपनी मधुर वाणी में मानो प्रियाजू से कह रहे हैं कि आज आप अपने हृदय के भावों को सुर दो, अर्थात आप गाओ प्रियाजू, और मैं अपने हृदय के भावों को ताल देकर नाचूंगा। अब क्या था, प्रियाजू भी गाने लगी। अब तो प्रेम लहरें बहने लगी और सब मयूर नृत्य करने लगे। लालजू के हृदय में इतने प्रेम मनोरथ उठ रहे हैं कि एक लालजू उन्हें दर्शा ही नहीं पा रहे। इसलिए आज अगणित मनोरथ ही मयूर बन उनके प्रेम भावों को प्रदर्शित कर रहे हैं। लाल रंग का मोर कह रहा है, प्रियाजू, आपकी विरह अग्नि में तप तप कर देखो मैं पूर्ण रूप से लाल हो गया हूँ। अब आप अपने अधर कमलों पर इस लालिमा को पधराकर इस लालिमा को वास्तविक रंग प्रदान कीजिए। सफ़ेद मोर कह रहा है कि हे प्रियाजू, देखो मेरा हृदय मेरे रंग की तरह निर्मल है, जो केवल आपकी सफ़ेद दंतावलियों की चमक देखने को उत्सुक रहता है। आप ऐसी कृपा करो कि मैं हमेशा आपको प्रसन्न करता रहूं और आपकी ये मुख पर हमेशा मुस्कुराहट देखता रहूं। नीला मोर कह रहा है कि हे प्रियाजू, मेरी इस नील वरण अंग को अपने श्रीअंग से नीलांबरी की तरह लिपटा लीजिए। तो पीला मोर कह रहा है कि हे लाडली, आप अपनी इस पीत अंग कांति को मुझ में मिला दीजिए, मुझे गाढ़ आलिंगन प्रदान कीजिए। हरा मोर कह रहा है कि हे प्रियाजू,
आपके श्री चरण कमल ही मेरा आश्रय है। आप इन चरणों को मेरे श्री चरणों पर पधराकर, मेरे हृदय कमल पर पधराकर मेरे इस जीवन को हरा भरा कर दीजिए। एक मोर कह रहा है, हे प्राणेश्वरी, मैंने कदली वन सजाया है, आप वहां आकर विराजो, मैं आपको झूला झूलाऊंगा। काला मोर कह रहा है कि हे प्राणेश्वरी, आपके नेत्रों का काजल बन जाऊं, जिससे सदा आपके नेत्र मेरे नेत्रों से मिले रहें और मैं आपके रूप सुधा लावण्य का पान करता रहूं। तो कोई मोर कहता है, आप स्नान करके आओ तो आपके श्री अंगों से जो जल की बूंदें गिरे वही मेरा आहार हो। तो कभी कहते हैं कि मैं मोर पंख बन जाऊं और आपके श्री कोमल अंगों की सुकुमारता का अनुभव करूं। ये सब कहकर अब तो लालजू मोर बने बहुत अधीर हो रहे हैं और कहते हैं कि हे मेरी प्राणों से प्यारी, अगणित भाव हृदय में प्रफुल्लित हो रहे हैं, पर बयान करने के लिए शब्द नहीं मिल रहे। जो हृदय में है वह वाणी में नहीं आ रहा और जो वाणी में है वह मेरे हृदय को पूर्ण नहीं दर्शा पा रहा। इसलिए आज लड़ैती जू मेरे इस खामोश इजहार को स्वीकार करो। लालजू के हृदय के उमंगित भावों को देखकर पत्ते भी नाचने लगे। आहा, कैसा प्रेम रस बरस रहा है। अब तो लालजू को फूलों में भी कुंवरी राधा ही दिख रही है। वो भी मानो आज उनके संग झूम रही है। प्रेम का अथाह प्रवाह बह रहा है। इस प्रवाह में भला हम सखियां ना बहें, ये कैसे हो सकता है। सखियां भी मयूर रूप धारण कर रसिक वर के भावों को प्रदर्शित करती हुई नाच रही हैं। दंपति के हृदय के प्रेम रस को और उछलित कर रही हैं। आज तो मेरी रसमयी लड़ैती इतनी प्रेम से भर गई कि उनका मन कर रहा है ये पल कहीं बीत ना जाए, कहीं बीत ना जाए। और वो कह रही हैं, गति कुछ फबी नहीं, और अच्छी गतियां लो। मानो वो चाह रही हैं ये प्रेम का प्रदर्शन जो उनके रोम रोम को पुलकित कर रहा है, प्रतिपल बढ़ता ही रहे और निरंतर चलता ही रहे। प्राणेश्वरी की ऐसी प्रेम बरका देख मयूर रूपी लालजू प्राण प्रिया से जा लिपटे। अब तो दोनों के तन मन मानो एक ही हो गए हों। युगल रसिक गाढ़ाश्लेष में ऐसे एकामेक हो रहे हैं कि उनके गौर श्याम स्वरूप का भेद कर पाना सखियों के लिए भी कठिन हो रहा है। देखते ही देखते नवल नागरी ने भी मयूरी का रूप धारण कर लिया। अब तो दोनों प्रेम रस में विभोर एक दूसरे को मिलने को आतुर हो रहे हैं। रस माते एक दूसरे का मधुर अधरामृत पान करते हैं। अंग अंग में प्रेम की अतिरेकता होने लगती है। दोनों का मधुर अति मधुर मिलन हो रहा है। दो युगल प्रेम आतुर व्याकुल इस प्रेम की प्रगाढ़ता को झेल नहीं पा रहे हैं। उनके इस अवर्णनीय प्रेम रस की लहरें इतनी तरंगित हो रही हैं कि सर्वत्र फूले हुए फूल ही दिखाई देते हैं। कुहकते हुए तोते और कोकिलाओं की सुख संबलित मधुमयी वाणी मानो उनकी काम कहानी कह रही हो। कोई एक द्रुम तो केवल पुष्पों से ही लदे हैं। उन्हें देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो तनुहीन कामदेव ने प्रेम का मंडप तान दिया हो। केली का मधुर रस पान करते हुए भी रसिक युगल की प्रेम पिपासा शांत नहीं हो रही, बल्कि बढ़ती ही जा रही है। जैसे दूध क्रीड़ा में यदि दोनों खिलाड़ी समान गुण धर्ममय हो तो उस क्रीड़ा का अंत होना प्राय असंभव है। आज इन्हें देखकर स्वामी जी का पद स्मरण हो रहा है। मायरी
सहज जोड़ी प्रगट भई। जो रंग की गौर श्याम घन दामिनी जैसे, प्रथम हुती अब हूँ आगे हो रहिए ना टरियो तैसे। ये जोड़ी पहले भी थी अब भी है और आगे भी ऐसे ही रहेगी, ये रस विलास से टरेगी नहीं। अंग अंग की उजराई सुघराई चतुराई और सुंदरता ऐसे, श्री हरिदास के स्वामी श्यामा कुंज विहारी सम वैस वैसे। ये दोनों तो एक ही अवस्था के हैं, एक ही प्रेम रस के हैं, एक ही आतुरता व्याकुलता के हैं। इन दोनों का सुरति युद्ध यूं ही चलता रहेगा और हम सब सखियां इसमें और रसवर्धन करती रहेंगी। बोलो मेरे रसमाते प्रियालाल की जय हो।